अगर आप भी ये पहेली सुलझा पाए तो जीत सकते हो 1 करोड़ रुपया। हाँ, सही सुना आपने। ये एक शाही खेल है जिसमें आपको अपनी बुद्धि का प्रयोग करना है। चाइना के राजा द्वारा वर्ष में एक बार आयोजित होता है ये खेल, जिसमें आपको 2 जुड़ा हुआ बड़ी किल दिया जाता है और उसको एक आपस से छुटाना होता है। अगर आप सोच रहे होंगे इसको तोड़कर छूट आने का, तो ये नहीं कर सकते, क्योंकि खेल का ये नियम है कि आप कोई भी बल या तोड़ा फोड़ा नहीं कर सकते। आप सोच रहे होंगे ये तो असंभव है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसके ठीक उल्टा है। ये पहेली को सुलझाना बहुत आसान है। चलो दोस्तों, मैं ही आपको सुलझा कर देखता हूँ, पर उससे पहले अगर तू महादेव का सच्चा सेवक है तो फॉलो करके कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। ऐसा करते ही सपने में सत सत महादेव दर्शन देंगे। आपको किल को उल्टा घुमा के नीचे की तरफ खींच के ये छूट जाएगा।